तू ही तो जन्नत मेरी। क्या बात है, आज दिख नहीं रही है और आज ठंड भी बहुत पड़ रही है। पता नहीं आज उसको क्या हो गया। अरे उधर क्या ताका झाकी कर रहे हो? अरे वो कुछ नहीं है यार, बस ऐसे ही देख रहा था। अरे बताओ तो क्या देख रहे हो? वो यार मैं एक चिड़िया देख रहा था, रोज ठंड में धूप सेकने छत पर आती थी। अच्छा, आजकल तुम बहुत चिड़िया देखने लगे हो। लगता है तुम्हारा भूत उतारना ही पड़ेगा। गया बेटे।